three friends. He can complete a work. This is also a same kind of problem, but basically there are certain calculation steps. Okay, that's why I have written this problem also. So first of all, pause this video, solve this problem by yourself. If you feel any kind of difficulty, then play this video and see my optimized trick here. तो सबसे पहले वीडियो को आपको पॉज करना है, वीडियो देखना है खुद से, और उसके बाद अगर आपको कोई भी दिक्कत होती है तो वीडियो को आप प्ले करना है, उसके बाद इस वीडियो को आप फिर से सॉल्व कर सकते हैं देख के. ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं. नाउ लेट्स स्टार्ट. ए इज टेकिंग 7 days एंड बी इज टेकिंग 8 days. सो व्हाट विल बी द एलसीएम? इट विल बी 56. दैट विल बी टोटल वर्क. सो द एफिशिएंसी ऑफ ए इट विल बी 8 and efficiency of B it will be 7. So their combined efficiency A plus B it will be 7 plus 8, that is 15. Okay, so friends, starting with A, they work for an alternate days. Okay, so in how many days they can complete the work? See, first day A will work, another day B will work. A is taking 8 efficiency, B is taking 7. They both are taking 15 efficiency. Okay, so divide 56 by 15, you will get 3 times complete. Okay, that means we can say 15 into 3, that is 45 work will be completed, plus remaining work, that is 11 work. Okay, and total days it will be, because the 2 days here, so 2 into 3 times. Okay, so it will be 6 days. And friends, 11 work is extra work, so extra work will be done by again A. So in the 11 work, A will only can complete 8 work here. So 8 work will be done by A and it will take 1 day. Okay, and 3 works again remaining here, so 3 work will definitely done by this B. It will take 3 by 7 days. Okay, so friends, 6 days here plus 1 day will be here, and 3 by 7 will be here. So it will be 6 plus 1 7, 7 whole, 3 by 7 total days required. I hope you understand this problem, because this is all about the calculation steps. That's why I am solving these problems for the third time for you only. Okay, देखिए इसमें क्या करना था. यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा कि A और B ने 15 यूनिट काम किया है. तो A पहले दिन काम कर रहा है 8 इफिशियंसी, B दूसरे दिन काम कर रहा है 7 इफिशियंसी, दोनों को ऐड किया 15 आया. अब हमें टोटल वर्क 56 है, इसको 15 से डिवाइड करेंगे, 3 टाइम्स कंप्लीट आएगा. अब देखिए 15 into 3, दैट इज 45 वर्क हमारा हो चुका है कंप्लीट. इसमें हमें कितने लगे हैं? 2 into 3, 6 days में हो गया है. अब ये 11 वर्क हमारा रिमेनिंग जो बचा हुआ है, ये कौन करेगा? तो पहले नंबर आएगा ए का. ए 8 यूनिट कर देगा एक दिन में, उसके बाद 3 यूनिट बचेंगी. 3 यूनिट वर्क कौन करेगा? ये बी करेगा. तो देखिए बी की इफिशियंसी ज्यादा है और काम यहां कम है, तो 3 by 7 days लगेगा. तो 6 days यहां हुआ, 1 day यहां वाला, और 3 by 7 ये, तीनों को ऐड किया तो कितना आया? 7 all 3 by 7. नाउ लेट्स मूव फॉर द नेक्स्ट प्रॉब्लम, दैट इज प्रॉब्लम नंबर 4 हियर. ओके, सो फ्रेंड्स, प्रॉब्लम नंबर 4, दैट इज ई कैन कंप्लीट अ वर्क इन 20 days, वाइल वी कैन कंप्लीट इट इन 30 days, एंड सी कैन कंप्लीट इट इन 60 days. ओके, ई वर्क कंटिन्यूसली वाइल एज एवरी थर्ड डे A is assisted by V and C. In how many days the work would be complete? Okay, तो question ये कह रहा है कि A 20 दिन में काम करता है, B 30 दिन में, C 60 दिनों में. A continuously work करता है और हर तीसरे दिन A को सहायता करने के लिए B और C आ जाते हैं. Okay, तो काम कितने दिनों में complete होगा? So see the approach. A is taking 20 days, B is taking 30 days, and C is taking 60 days. Okay, so LCM it will be 60, that will be your total work. Okay, efficiency of A, 60 divided by 20, it will be 3 times, it will be 2 times, and it will be 1 times.
So the efficiency of A, B and C together, it will be 7. Sorry, 3 to 5 plus 1, that is 6. Okay. And friends, the condition is A works continuously while as every third day A is assisted by B and C. Okay. If A works continuously, that means A start the work A and again A and again A for the all the third days, 3 days. Okay. And after that, friends, A is assisted by every third day by B and C. That means this will be first day, second day and third day. So third day A is assisted by B and C. Okay. And again for the fourth day A will work, for the fifth day A will work, and for the sixth day A will work, but B plus C will definitely work because this cycle will repeat up to the work get finished. Okay. So friends, see, there is something common. The same pattern is also here, and after that the same pattern will be also there. Okay. So first of all, we have to take only first cycle here. Okay. तो हमें यहां केवल पहली साइकिल को पिक करना है. तो देखिए, सी हाउ टू सॉल्व दिस क्वेश्चन. सो बी हैव टेकन आवर फर्स्ट साइकिल हियर. ओके. सो इन द साइकिल ए इज टेकिंग 3 यूनिट, अगेन 3 यूनिट, ई प्लस बी प्लस सी दे आर टेकिंग 6 यूनिट. ओके. सो टोटल कंबाइंड वर्क बाय ऑल दिस 3, 6 प्लस 3 प्लस 3, दैट इज 12 यूनिट. ओके. सो 12 यूनिट, 12 वर्क विल बी 12 इफिशियंसी वर्क विल बी डन बाय ऑल द 3 डेज. ओके. सो टोटल डेज, दैट इज 60. सो डिवाइड 60 बाय 12, इट विल बी 5 टाइम्स. ओके. सो फ्रेंड्स, इट विल बी 5 टाइम्स. देयर आर बेसिकली 3 डेज, फर्स्ट, सेकंड एंड थर्ड डे. सो 3 इंटू 5, इट विल बी 15 डेज. ओके. आई होप यू अंडरस्टैंड दिस प्रॉब्लम बिकॉज दिस इज कंप्लीटली डिविजिबल बाय 5. दैट मीन्स नो एक्स्ट्रा वर्क विल बी रिमेन. सो ओनली 15 डेज विल बी रिक्वायर्ड टू कंप्लीट दिस वर्क. ओके. तो देखिए फ्रेंड्स, अगर ए 20 दिनों में काम करता है, बी 30 दिनों में करता है, सी 30-60 दिनों में करता है, तीनों का एलसीएम लिया, 60 आया, ये हमारा टोटल वर्क हुआ. अब हमने टोटल वर्क को डिवाइड कर दिया ए से, ये इफिशियंसी आई 3, इफिशियंसी आई 2, इफिशियंसी आई 1. अब अगर तीनों को ऐड कर दीजिए, ए प्लस बी प्लस सी, ये कितना काम आया, 3, 2, 5, 1, 6 यूनिट काम आ गया. अब देखिए, क्वेश्चन कहता है कि ए वर्क कॉन्टिन्यूसली, ए जो है वो लगातार काम कर रहा है, जबकि एवरी थर्ड डे ए को सहायता देने के लिए बी और सी आ जाते हैं. तो ए ने पहले दिन करा, दूसरे दिन करा, तीसरे दिन ए बी सी आ गए, बी प्लस सी और आ गए, तो टोटल ए बी सी हो गया. फिर चौथे दिन ए, पांचवें दिन ए, छठे दिन कौन आ जाएगा, ए बी सी. तो हमें एक साइकिल हमने पिक कर ली जो रिपीट हो रही है. तो ए ने 3 यूनिट, 3 इफिशियंसी में काम किया, फिर ए 3, फिर ए प्लस बी प्लस सी, तीसरे दिन 6 इफिशियंसी, तीनों को ऐड किया, 12 वर्क इफिशियंसी आया. अब हमने क्या करना है, 60 जो टोटल वर्क है इसको डिवाइड करना है इस 12 से, क्योंकि इन तीनों की एफिशिएंसी कंबाइन है 3 दिन की. तो ये 5 टाइम्स आया. अब हमने आपको बताया था 5 टाइम्स अगर कंप्लीट आ रहा है तो आपको 5 ही लेना है. तो 5 से हमने मल्टीप्लाई कर दिया 3 दिन की, तो कितना आ गया, 15 डेज लगेंगे काम कंप्लीट होने में. कोई भी एक्स्ट्रा काम नहीं बचा हुआ है, इसलिए हमें टेंशन लेने की जरूरत नहीं है कि एक्स्ट्रा काम वो कैसे किया जाएगा. ओके. I hope you understand this problem also.